हेलो दोस्तों, इसके पहले मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कोल्ड कफ़ के लिए काढ़ा की रेसिपी, लेकिन आज मैं शेयर कर रही हूँ अनियन सूप की रेसिपी, जिसे 7 डेज़ पीना है। 7 डेज़ पी कर के आप अपना पुराना से पुराना कफ़ भी आसानी से सही कर सकते हैं। अगर आपके गले में खराश की प्रॉब्लम रहती है, कोल्ड कफ़ ज़्यादा हो रहा है, तो आप ये सूप बनाकर पी सकते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 6 मीडियम साइज़ अनियन, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। साथ में 1 इंच हल्दी का टुकड़ा और 25 ग्राम अदरक। इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और हम उसे अच्छे से स्टेन कर लेंगे और इसका सारा जूस निकाल लेंगे। अच्छे से जूस निकालना है इसका, एकदम हाथों से भी दबा करके आप निकाल सकते हैं, बट मैं इसे स्टेन करके निकाल रही हूँ। ये देखिए, इस तरीके से हम ये थोड़े मोटे से छन्ने से ये सारा जूस निकाल लेंगे। ये देखिए, जूस मैंने सब निकाल लिया है। अब हम इसे गर्म करेंगे। उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक, हाफ़ टी स्पून, साथ में मैंने डाला हाफ़ टी स्पून से भी कम काली मिर्च का पाउडर। इन सारी चीज़ों को डाल कर के हम इसे 30 सेकंड के लिए गर्म करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है आपको, इतना गर्म रहे कि आप आसानी से इसे पी सकें। बहुत ज़्यादा गर्म कर देंगे तो फिर पीते नहीं हो पाएगा और आपको फिर दिक्कत होगी। तो हमने हल्का सा इसको गर्म कर लिया है। अब हम इसे एक कप में निकाल लेंगे। ये देखिए, ये जिंजर जो है वो नीचे बैठ चुका है, तो हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि जिंजर भी अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये थोड़ा सा मैंने स्पून से चला लिया ताकि जिंजर अच्छे से मिक्स हो जाए, जो नीचे चिपक गई थी तली में पैन के। तो अब हम इसे एक कप में निकाल लेंगे। ये सूप गर्मा गर्म ही पीना है। तो आप भी इस सूप को बनाएं, पिएं और अपनी कोल्ड कफ की प्रॉब्लम को सही करें घर पर ही आसानी से। तो अगर आप फेसबुक से मेरा चैनल देख रहे हैं तो मेरे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा, और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू, बाय बाय एंड टेक केयर। बने रहिए मेरे साथ आगे की रेसिपीज़ के लिए, और मेरे चैनल पे अपने कमेंट्स ज़रूर शेयर करिएगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए ऐसे ही लाती रहूँ।